इसका मतलब मैं आपको मेरे गाने की एक लाइन में दे देता हूँ। हाँ। मैंने हमेशा नदी पहाड़ पेड़ सागर बादल चिड़िया से बातें की हैं, तो मैं इनमें गेट लॉस्ट होना चाहता हूँ। नदी पहाड़ चिड़िया। तो आप लेटेंट पे क्यों आ गए हैं? यहाँ तो कोई नदी नहीं, बस पहाड़ है। जवाब जवाब जवाब। क्योंकि पहला सीजन बंद हुआ